फ्रेंड ये देखें, हमने बिल्कुल क्लियर रखा है इसको नीचे से, और जो हम बना रहे हैं इसको मेलामाइट प्लाई है जो वाटर प्रूफ। ये देखें, ये आपको प्लाई करीब करके दिखाता हूँ। ये मेलामाइट प्लाई के ऊपर लिखा हुआ, ये देखें, ये वाटर प्रूफ प्लाई है। पानी से आप धोएं इसको, आपका किचन लीक हो जाए, सिंक लीक हो जाए, कोई इसमें कुछ भी नहीं होगा इसको। ये ज़बरदस्त काम है, आप लोग भी ऐसा काम करवाया करें। ये थोड़ी सी महंगी पड़ती है, कॉस्ट इसकी 13,500 रुपये की एक शीट है।